डूबते सूरज की सुनहरी रोशनी में जब दुनिया धीरे धीरे खामोश होने लगती है, तब इस रेत के समंदर में शुरू होती है एक अलग ही कहानी। यह कोई साधारण जीव नहीं, यह है एक जिंदा जंग का योद्धा। हर कदम सोच समझ कर रखा गया, हर हरकत एक सर्वाइवल इंस्टिंक्ट का हिस्सा। देखो इसकी चाल, सीधी नहीं लेकिन हर दिशा में तैयार, हर खतरे से बचने के लिए, हर मौके को पकड़ने के लिए। इसकी छोटी सी आंखें दूर तक दिखती हैं, जैसे इसे हर आने वाले पल का अंदाजा हो। यह रेत इसका घर है और यही इसकी दुनिया, जहां हर दिन एक नई चुनौती है और हर पल जिंदा रहने की एक कोशिश। खामोशी में भी यहां शोर है और इस छोटे से केकड़े की हर हरकत एक बड़ी कहानी कहती है, क्योंकि इस विशाल दुनिया में जिंदा रहना ही सबसे बड़ी जीत है।